आज हम बहुत मज़ेदार यम्मी पोटैटो फ्राई बच्चों के साथ खाएं, बच्चों को दें। और इतने आलू उनको आप काट लें। मैंने इसकी आप पे डिपेंड करती है, कम ज़्यादा आप कर सकते हैं बनाएंगे। मुझे चाहिए होगा सॉल्ट एंड पेपर अकॉर्डिंग टू आप। मुझे 2 टेबलस्पून ऑफ मेयो चाहिए होगी। मुझे 1 यम्मी फ्राइज विद गार्लिक मेयो। California coastline, midday Texas sun, misty rain in Smoky Mountain, out here on the run. Lights of New York City. ये आवाज़ आ रही होगी, ये देखिए कितना थोड़ा सा और ब्राउन लवली गोल्डन कलर एंड दे आर सो क्रिस्पी। साथ में डिप बनाऊंगी इसके साथ इंशाल्लाह कितने अच्छे ये लगेंगे। चलिए अपने गार्लिक मेयो, यम्मी सी गार्लिक मेयो सॉस डिफरेंट है। इसको ज़रूर फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। मुझे कमेंट्स में इसका फीडबैक ज़रूर दें। अभी थैंक यू सो मच। हैव अ नाइस डे। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलामुअलैकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बहुत मज़ेदार यम्मी पोटैटो फ्राइज़ बना रहे हैं विद गार्लिक मेयो सॉस। इसके इंग्रेडिएंट्स भी बहुत सिंपल हैं। आप इसको बनाएं, बच्चों के साथ खाएं, बच्चों को दें और शाम की चाय के साथ एंजॉय करें। मैं आपको इसके इंग्रेडिएंट्स बताती चलूँ कि हमें क्या रिक्वायर्ड है। इसके लिए हमें चाहिए होंगे पोटैटोस। आप 3 ले लें आलू, उनको आप काट लें। मैंने इस तरह इसको काटा है। एज यू कैन सी मेरे पास ये कटर था तो मैंने काट लिया। आप इसको प्लेन भी काट सकते हैं। सो करके इसलिए रखा हुआ है कि ये काले ना पड़े या डिसकलर ना हो जाए। मुझे चाहिए होगा कॉर्नफ्लावर अबाउट 1 टेबलस्पून हीप्ड। मुझे चाहिए होगा मैदा 1 टेबलस्पून हीप्ड। वैसे ये डिपेंड करता है, क्वांटिटी आप पे डिपेंड करती है, कम ज़्यादा आप कर सकते हैं बिकॉज कोई स्पेसिफिक क्वांटिटी नहीं है इसके लिए जो हम फ्राइज़ बनाएंगे। मुझे चाहिए होगा सॉल्ट एंड पेपर अकॉर्डिंग टू टेस्ट। मैंने हाफ टी स्पून लिया बिकॉज हमारी गार्लिक मेयो सॉस में भी पेपर और सॉल्ट जाएगा। मुझे चाहिए होगा चिकन पाउडर अबाउट 1 टीस्पून हीप्ड। मुझे रेड चिलीज क्रश चाहिए होंगी हाफ टी स्पून। मुझे गार्लिक चाहिए होगा क्रश्ड, 1 क्लोव ले लें आप। मुझे 2 टेबलस्पून ऑफ मेयो चाहिए होगी। मुझे 1 टीस्पून ऑफ मस्टर्ड पेस्ट चाहिए। क्रीम चाहिए अबाउट 1 टेबलस्पून और थोड़ा सा दूध चाहिए सॉस को डाइल्यूट करने के लिए। और मुझे ऑलिव ऑयल चाहिए होगा। तो लेट्स स्टार्ट आवर डिश यम्मी फ्राइज विद गार्लिक मेयो सॉस। अच्छा, अब ये देखें जो हमने आलू काट के रखे थे उसको मैंने चूल्हे पे चढ़ा दिए। इसको मैंने ब्लांच करना है फॉर 2 मिनट्स ओनली, उससे ज़्यादा नहीं, कि थोड़ा सा ये गर्म हो जाए बस। ये गलना नहीं चाहिए। ये जैसे होता है मैं आपको नेक्स्ट स्टेप बताती हूँ इसका। मैंने इनको छान लिया है, बंद करो। मैंने 2 से 3 मिनट इसको खाली ब्लांच किया है। जो आलू हमने काट के रखे थे उसको मैंने छान दिए। अब इसमें मैं ऐड करूँगी जो मैदा है हमारा। ये ज़्यादा है, मैं थोड़ा सा कम ही लूँगी। मैंने आपको ये बताया कॉर्नफ्लावर करेंगे ऐड। इसमें कोई फिक्स क्वांटिटी नहीं है, आप अपने कम ज़्यादा कर सकते हैं। अबाउट आई थिंक 1 टेबलस्पून ईच इसमें लिया गया है। थोड़ा सा चिकन पाउडर डालूँगी, सॉल्ट एंड पेपर, और अब मैं इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लूँगी। ये देखिए अच्छे तरीके से कोट होना चाहिए सारे फ्राइज पर। थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर मैं थोड़ा सा और ऐड करूँगी। दैट्स इट। ये देखिए अच्छे तरीके से कोट हो गए हैं। बहुत ज़्यादा कोटिंग भी नहीं होनी चाहिए, बहुत हार्ड हो जाएंगे। ठीक है, अब हम इनको डीप फ्राई करेंगे। नेक्स्ट स्टेप आपको दिखाते हैं। मैंने ऑयल गर्म होने रख दिया था डीप फ्राइंग के लिए। अब मैं ये जो आलू हैं इनको इसमें डालूँगी। लेकिन आपने ये डालने के बाद इनको 1 से 2 मिनट छेड़ना नहीं, तो इसकी कोटिंग उतर जाएगी। ये एक बैच हो जाएगा, फिर हम नेक्स्ट बैच फ्राई करेंगे। 1 से 2 मिनट हम इसको टच नहीं करेंगे, इसको फ्राई होने देंगे। उसके बाद हम इसको हिलाएंगे ताकि हर जगह से ये अच्छे तरीके से फ्राई हो जाए। तो मैं ये देखिए कितने अच्छे फ्राई हो रहे हैं। अब आप इसे मूव कर सकते हैं ताकि इसकी जो कोटिंग है वो उतरे ना। ये देखिए कितना अच्छे तरीके से ये क्रिस्पी से अभी देखें फ्राई हो जाएंगे। ये होते हैं जब तक गोल्डन ब्राउन से हो जाते हैं, ब्राउन से हो जाते हैं, तब आप दिखाते हैं।
ये देखिए फ्राई हो गए। ये देखिए आपको ये आवाज़ आ रही होगी। ये देखिए कितने क्रिस्पी हैं। ये देखिए आपको आवाज़ आ रही होगी। मैं थोड़ा सा और इसको ब्राउन करती हूँ। ये देखिए अभी अभी इस स्टेज पे भी आप इसको निकाल सकते हैं। मैं थोड़ा सा और ब्राउन करूँगी। आई थिंक गुड इनफ। ये देखें लवली गोल्डन कलर एंड दे आर सो क्रिस्पी। ऑयल ड्रेन आउट करें सारा। या आप प्लेन भी सर्व कर सकते हैं या आप केचप के साथ कर लें, कोई भी सॉस बना लें। अभी इसके साथ मैं एक डिप बनाऊंगी, इसके साथ सर्व करें। ये देखिए माशाल्लाह कितने अच्छे ये लग रहे हैं। चलें अब नेक्स्ट आपको इसकी सॉस बनाना सिखा। 1 स्पून ऑयल में मैंने 1 क्लोव लहसुन की जो थी वो ब्राउन कर ली थी। मैं इसी में डाल देती हूँ। मैं इसमें थोड़ा सा दूध डालूंगी। अब इसके अंदर बाकी के इंग्रेडिएंट्स मैं ऐड करती हूँ, जिसमें मुझे चाहिए होगा सॉल्ट पेपर अकॉर्डिंग टू टेस्ट, मेयोनीज 1 टेबलस्पून, क्रीम चाहिए होगी मुझे, वो भी अबाउट 1 टेबलस्पून। ये बहुत मज़े की सॉस बनती है। ये फ्राइज़ के साथ आप ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए मज़ेदार सॉस। इसमें मैं थोड़ी सी इफ़ यू वांट तो आप रेड चिलीज डाल दें, बच्चों के लिए बनाने तो ना डालें, मैं डाल रही हूँ। इसमें मैं थोड़ा सा चिकन पाउडर भी ऐड कर देती हूँ, मस्टर्ड अबाउट 1 टीस्पून ये जाएगा। एंड इफ़ यू वांट तो थोड़ा सा विनेगर भी ऐड कर दें, उससे भी बहुत मज़े का टेस्ट आता है। मैं विनेगर ऐड कर रही हूँ अबाउट 1 टीस्पून, नॉट मच। देखिए ठीक सी आपकी सॉस तैयार है। ये देखें एज यू कैन सी, आपको कैमरा दिखा रहा होगा, मज़ेदार यमी सी सॉस। इफ़ यू वांट इसको थोड़ा सा डाइल्यूट कर दें या थिक रहने दें। ये देखें मज़ेदार सॉस तैयार है। अब मैं आपको इसकी सर्विंग दिखाती हूँ। नॉट लीस्ट स्टेप जो हमारा है वो टेस्टिंग का होता है। ये देखें क्रिस्पी से फ्राइज़ आपके तैयार हैं, साथ गार्लिक मेयो, यमी सी गार्लिक मेयो सॉस डिफरेंट है, इसको ज़रूर ट्राई करें। मैं आपको ट्राई करके बताती हूँ कि कैसे बने। ये देखें वाह यम। सिंपली आउट ऑफ दिस वर्ल्ड। इसका अंदाज़ा आपको तभी लगेगा जब आप इसको बनाएंगे घर में और ट्राई करेंगे। प्लीज़ इस रेसिपी को ट्राई करें, अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, मुझे कमेंट्स में इसका फीडबैक ज़रूर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फेवरेट फ्लेवर्स बाय सना इंदराबी। थैंक यू सो मच। हैव अ नाइस डे। अल्लाह हाफ़िज़।